समूह मेहमानों नूं राष्ट्रीय गान लई खड़े होण लई बेनती करदा हां। मानयोग राजपाल जी नूं सौं चुक समागम आरंभ करन दी परवानगी देण लई बेनती करदा हां। मैं हुण श्री भगवंत मान जी नूं बेनती करदा हां कि ओह मुख्यमंत्री दे अहुदे अते भेत गुप्त रखण दी सौं चुकण दी कृपालता करन। मैं हुण मानयोग राजपाल जी नूं बेनती करदा हां कि ओह श्री भगवंत मान जी नूं मुख्यमंत्री दे अहुदे अते भेत गुप्त रखण दी सौं चुकवाण दी कृपालता करन। मैं भगवंत मान ईश्वर दी सौं चुकदा हां कि मैं कानून द्वारा स्थापित भारत दे संविधान दे प्रति सच्ची मैं भारत दी प्रभुता अते अखंडता नूं बरकरार रखांगा कि मैं पंजाब राज दे मुख्यमंत्री वजों अपने कर्तव्यों नूं वफादारी ते शुद्ध अंतकरण नाल निभावांगा अते मैं भय जां पक्षपात स्नेह जां दुर्भावना बिना सब तरह दे लोकां दे प्रति संविधान अते कानून नूं अनुसारता विच न्याय करांगा। मैं भगवंत मान ईश्वर दी सहुं चुकदा हां कि जो कोई मामला पंजाब राज दे मुख्यमंत्री वजों मेरे विचार अधीन लिआंदा जावेगा जां मैनू ज्ञात होवेगा वह किसी व्यक्ति जां व्यक्तियां नूं सवाए उसदे के अजिहे मुख्यमंत्री वजों अपने कर्तव्यां दे ठीक निभाउण लई जिहा करना लोड़ींदा होवे मैं सीधे जां असिधे तौर पर ना दसांगा ना प्रगट करांगा। इनकलाब जिंदाबाद। मैं मानयोग राजपाल जी नूं सौं चुक समागम समाप्त करन दी परवानगी देण लई बेनती करदा हां। मैं समूह मेहमानां नूं राष्ट्रीय गान लई खड़े होण लई बेनती करदा हां।
मैं सहुं चुकाउण दा समागम समाप्त करन दा ऐलान करदा हां। इनकलाब बोले सो निहाल, भारत माता की। आज इस पवित्र स्थान दे उत्ते पंजाब दे कोने कोने चो भगत सिंह होरां दे जद्दी पिंड उन्हां दे दर्शन करन आए हो और सहुं चुक समागम दे विच तुसीं शामिल होए हो, मैं तुहाडा बहुत बहुत तहे दिल तो धन्नवाद करदा। मेरे खब्बे पासे दिल्ली दी कैबिनेट बैठी है, मुख्यमंत्री साहब, डिप्टी मुख्यमंत्री साहब, साडे सारे मंत्री साहिबान, ते मेरे सज्जे पासे ਉਹ ਕੰਨਵੇਂ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀਆਂ ਜਿੱਤਾਂ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀਆਂ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਤਾੜੀਆਂ ਨਾਲ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਵੀਰੋ, ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਦੀ ਇੱਕ ਖਾਸ ਵਜ੍ਹਾ ਹੈ। ਪਹਿਲਾਂ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕ ਸਮਾਗਮ ਮਹਿਲਾਂ 'ਚ, ਕ੍ਰਿਕਟ ਸਟੇਡੀਅਮਾਂ 'ਚ ਜਾਂ ਰਾਜ ਭਵਨਾਂ 'ਚ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਸਹੁੰ ਚੁੱਕ ਸਮਾਗਮ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦੇ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਆਏ ਨੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਮੁਲਕ ਲੈ ਕੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਾਦ ਤਾਂ ਕਰੀਏ, ਇਕੱਲਾ 23 ਮਾਰਚ ਜਾਂ 28 ਸਤੰਬਰ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹੀ ਯਾਦ ਕਰਨਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਸਾਡੇ ਦਿਲ 'ਚ ਵੱਸਦੇ ਆ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਹੋਰੀ ਤਾਂ। ਮੱਥਾ ਟੇਕ ਕੇ ਸਕੂਨ ਮਿਲਿਆ। ਮੇਰੇ ਲਈ ਖਟਖੜ ਕਲਾਂ ਕੋਈ ਨਵਾਂ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ। ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਸੁਪਨੇ ਲਏ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਆਜ਼ਾਦੀ ਦੇ, ਉਹ ਆਜ਼ਾਦੀ ਆਮ ਘਰਾਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣ ਦੀ ਲੜਾਈ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਲੜ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਕਈ ਜਨਮ ਲੈਣੇ ਪੈਣਗੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਪਿਆਰ ਦਾ ਕਰਜ਼ਾ ਉਤਾਰਨ ਲਈ। ਜਿੰਨਾ ਪਿਆਰ ਤੁਸੀਂ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਐਂ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਦੀ ਨਿੰਦਿਆ ਚੁਗਲੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਇੱਕ ਦੋ ਗੱਲਾਂ ਕਹਿਣੀਆਂ ਨੇ। ਹੰਕਾਰ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਘਰ ਮੂਹਰੇ ਜਾ ਕੇ ਲਲਕਾਰਾ ਨਹੀਂ ਮਾਰਨਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਿੱਤ ਗਏ, ਇਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਉਹ ਹੋ ਗਿਆ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟਾਂ ਨਹੀਂ ਵੀ ਪਾਈਆਂ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਸਰਕਾਰ ਹੈ, ਇਹ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ। ਡੈਮੋਕਰੇਸੀ ਹੈ, ਹਰੇਕ ਨੂੰ ਹੱਕ ਹੈ। ਸੋ ਕਦੇ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਖਬਰ ਨਾ ਆਵੇ ਕਿ ਦੇਖੋ ਜੀ ਇਹ ਹੰਕਾਰ ਕਰ ਗਏ, ਨਹੀਂ। ਹੰਕਾਰ ਦਾ ਸਿਰ ਨੀਵਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਵਕਤ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ, ਪਬਲਿਕ ਵੀ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਪਬਲਿਕ ਜਦੋਂ ਚਾਹੇ ਬੰਦਾ ਅਰਸ਼ 'ਤੇ, ਪਬਲਿਕ ਜਦੋਂ ਚਾਹੇ ਬੰਦਾ ਫਰਸ਼ 'ਤੇ। ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਹੋਰਾਂ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਬਿਲਕੁਲ ਫਿਕਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਕਿਵੇਂ ਹੋਊਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਕਰ ਇਸ ਗੱਲ ਦਾ ਸੀਗਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਦੇਸ਼ ਕਿਹੜੇ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਆਊਗਾ, ਔਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਡਰ ਜਿਹੜਾ, ਫਿਕਰ ਜਿਹੜਾ, ਉਹ ਸਹੀ ਵੀ ਸਾਬਤ ਹੋਇਆ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਹੱਥਾਂ 'ਚ ਆਇਆ 70 ਸਾਲ ਤੋਂ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਬਾਹਰ ਨੂੰ ਭੱਜੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਵੀਜ਼ੇ ਲਵਾ ਲਵਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਜਾਈ ਜਾਂਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੱਢਣ ਲਈ ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਵਰਗੇ ਹਜ਼ਾਰਾਂ ਯੋਧੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫਾਂਸੀ ਦੇ ਰੱਸੇ ਚੁੰਮੇ। ਸੋ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਹੀ ਰਹਿਣਾ, ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਕੇ ਆਪਣਾ ਮੁਲਕ ਹੀ ਠੀਕ ਕਰਾਂਗੇ, ਆਪਾਂ ਆਪਣਾ ਮੁਲਕ ਠੀਕ ਕਰਾਂਗੇ, ਨਹੀਂ ਬਗਾਨੇ ਦਰਾਂ 'ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਧੱਕੇ ਖਾਣੇ। ਉੱਥੋਂ ਫਿਰ ਇੱਧਰ ਨੂੰ ਲਿਆਉਣ ਵਾਸਤੇ ਤਰਫੀ ਜਾਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦੇ ਲਾਸ਼ ਹੀ ਮੰਗਾ ਦਿਓ ਜੀ। ਸੋ ਵੀਰੋ, ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੇ ਹਾਂ, ਐਂ ਰਹਾਂਗੇ ਔਰ ਕੰਮ ਕਰਾਂਗੇ। ਬੇਰੁਜ਼ਗਾਰੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਖੇਤੀ, ਵਪਾਰ, ਕਰਪਸ਼ਨ, ਸਕੂਲ, ਹਸਪਤਾਲ, ਬਹੁਤ ਤਾਣੀ ਉਲਝੀ ਪਈ ਹੈ। ਰੇਹ ਦੀ ਬੋਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ, ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਉੱਠੇ ਪਾਸਿਓਂ ਖੋਲ੍ਹਣ ਲੱਗ ਜਾਓ ਤਾਂ ਅੱਧਾ ਦਿਨ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ, ਜੇ ਕਿਤੇ ਉਹਦਾ ਇੱਕ ਸਿਰਾ ਲੱਭ ਜਾਏ ਇਧਰਲੇ ਪਾਸਿਓਂ ਉਹ ਅੱਧੇ ਸਕਿੰਟ 'ਚ ਖੁੱਲ੍ਹ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਇਸ ਉਲਝੀ ਹੋਈ ਤਾਣੀ ਦਾ ਸਿਰਾ ਲੱਭਾਂਗੇ, ਸਹੀ ਆਵਾਜ਼ ਸਿਰਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ।
शहीद आजम भगत सिंह का एक शेर, वो कहिंदे इश्क करना सबका पैदायशी हक है, इश्क करना सबका पैदायशी हक है, क्यों ना इस बार वतन की सर जमी को महबूब बना लिया जाए। देश की मिट्टी नू प्यार करो, बहुत करम वाली मिट्टी है, बहुत उपजाऊ मिट्टी है, धरती नू मां का दर्जा गुरु नानक साहब ने पवन गुरु पाणी पिता माता धरत महत, तो असी यह तिने दर्जे कायम रखने ने, कायम बनाने ने, तुहाडा सहयोग चाहिए होगा। कल्ले कल्ले बंदे नू साथ, कल्ले कल्ले बंदे नू साथ देना पऊगा, असी साथ ही मंगिया सी, तुसी तुहाडे तो तुसी दित्ता। जिवें दिल्ली दे विच लोग स्कूल देखण आउंदे आ, विदेशों चो महला क्लीनिक देखण आउंदे आ, बिल्कुल उस तरह आपां पंजाब दे विच स्कूल हस्पताल इस तरह के बनावांगे कि बाहरले मुल्क वाले इत्थे आके देख के फोटो खिचा के जाया करन कि आ हैगा। तुसी इतिहास रचता, 10 मार्च नूं पंजाबियों का नाम सुनहरी अखरां च लिखा गया और आने वाले सालों सिलेबस च पढ़ाया जाया करूगा कि लोगों ने बिना किसी डर तो, बिना किसी लालच तो वोटां पाउणियां कदों शुरू कीतियां सी, उहदा सही उत्तर होगा 20 फरवरी 2022 ते 10 मार्च नूं उहदा रिजल्ट आ गया। सो परमात्मा तो भी यही मंगया, शहीदों के मत्था टेक के भी यही अरदास की है, समत बख्शो, बल बख्शो, असीं तां तुहाडे पैरां दी धूड़ दा तिनका भी नहीं हैगे, असीं तां तुच्छ जे हाँ, बस जो पब्लिक नाल हो जाती है फिर जो मर्जी बना लो तुसीं सानू। सो इस करके मैं अरविंद केजरीवाल जी का खास तौर पर धन्यवाद करूँगा, जिन्होंने 20-20 दिन भुख हड़ताल रख के पार्टी बनाई, जिन्होंने अंदोलन दे विचों पार्टी लिया के देश दे मूहरे दित्ती, ते जिहड़ी पार्टी पूरे देश की राजनीति नूं सुधार रही। एक बार जोरदार ताड़ियां चाहूँगा मैं उन्हें नैशनल कन्वीनर लई। मनीष सिसोदिया जी बैठे ने, सो बहुत चिर दा सुपना सी कि कदे मौका मिले तो शहीद आजम दे पिंड, कोई जिम्मेवारी मिले तो शहीद आजम दे पिंड जाके मत्था टेक के उस जिम्मेवार नूं निभाउण दा हल्फ लईए। सौ चुकी है, तुसीं बहुत दूरों दूरों आए हो, बड़ी देर तो बैठे हो, तो अज ही काम शुरू हो जाऊगा, आपां कोई दिन वेस्ट नहीं करना क्योंकि बहुत लेट हाँ, हजे 70 साल लेट होए पए हाँ, आपां अज तो ही काम शुरू होगा। तो मैं एक बार फिर कहना कि हौली आराम नाल ठरमे नाल चलांगे, किसे नूं कोई भद्दी शब्दावली जां सोशल मीडिया ते कोई किसे नाल लड़ना नहीं, ठीक है ना। लगे लोगों नूं कि हाँ यार सियाने लोग आए हुए ने, सियाने ने, वधिया बंदे ने, ये देश दे प्रति सोचते हैं। सो मैं आही तुहानूं बेनतियां करनियां सी। अखीर दे विच मैं एक शेर बोलूँगा कि हुकूमत वो करते हैं जिनका दिलों पर राज होता है, यूँ कहने को तो मुर्गे के सर पर भी ताज होता है। सो तुसीं सानूं अपने दिलों जगह दिती है, देखो अपने दिलों देखो शहीद आजम भगत सिंह होरां दी फोटो हर साल आपां कैलेंडर दिवाली वाले दिन जां नवें साल वाले दिन लै आउने आ, श्री गुरु गोबिंद सिंह जी की श्री गुरु नानक देव जी की दसे गुरुआं की फोटो का नवा कैलेंडर लै आउने आ हर साल। क्यों लैके आउने आ? क्योंकि उन्होंने बैंकों च खाते नहीं खिलाए, उन्होंने साडे दिलों च खाते खिलाए होंगे ने, तो जिहड़े दिलों च खाते खुल जाते हैं ना उन्होंने फिर परमात्मा जिहड़ा है आशीर्वाद दिंदा रहिंदा है। दोनों हाथ उपर चक के दो नारे ला दिओ, इनकलाब इनकलाब, बोले सो निहाल। हौली जायो, आराम नाल जायो, तुहाडी बहुत लोड़ है पंजाब नूं, हफड़ा दफड़ी ना करियो, बजुर्ग भी ने, मावां ने, भैणां ने, बच्चे ने, आराम नाल हौली हौली जायो। बहुत बहुत तुहानूं मुबारकां, सारयां नूं बहुत बहुत वधाईयां, धन्नवाद।
शहीद आजम सरदार भगत सिंह के सुपनों नूं साकार करन लई श्री भगवंत मान जी ने पंजाब दे लोकां दी कचहरी च जाके एक नवे पंजाब दी सिरजना लई साथ देण दी कीती फरियाद नूं पंजाब दे लोकां ने पंजाब दे लोकां वल्लों दित्ते इनकलाबी हुंगारे कारण ही अज आम आदमी पार्टी वल्लों एक इतिहासक जित हासिल कीती गई है। अज देश दी खड़क पुजा गुरुआ देवी देवत्या पीर फकीर के आजादी संग्रामिया की धरती पंजाब की वांगडो श्री भगवंत मान सौंपी गई है। पंजाब ने अज एक इनकलाबी सफर की शुरुआत की है क्योंकि शहीद आजम सरदार भगत सिंह ने नौजवान भारत सभा के मैनीफेस्टो कहा कि इनकलाब का अर्थ सिर्फ हाकमां की तब्दीली नहीं होगा सब तो बद के इसका अर्थ होगा एक बिल्कुल नवे ढांचे ते नवे राज प्रबंध की स्थापना करना। शहीद आजम साहब भगत सिंह ने अक्तूबर 1929 नूं भी पंजाब स्टूडेंट यूनियन कॉन्फ्रेंस विच भेजे अपने संदेश किया सी कि इनकलाब अजिही आजादी लियावेगा जिस विच आदमी दे हथों आदमी की लुट खसुट असंभव हो जाएगी। असी परमात्मा कोल अरदास करते हाँ कि वह पंजाब की बेहतरी अते एक नवा पंजाब सिरजन लई इस नौजवान आगू ते लोक सेवा दे मुजस्मे सरदार भगवंत मान नूं हिम्मत ते बल बख्शे। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। इनकलाब।